इसका दांत तोड़ दे। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे आप लोग? आशा करो तो अच्छा होंगे, मैं भी अच्छा हूँ। और आज तो बहुत बारिश होने वाला है, मेघ वेग लग चुका है। अभी मैं अपना थैला वो लेके जा रहा हूँ मसूरी को ढकने के लिए, जो बाद में रखा हुआ है ना। ये अभी साइकिल मेरा रेडी है, जा रहा हूँ मसूरी को ढकूँगा। और ये बारिश होने वाला है गाइस, तो खेत पहुँचने वाले हैं गाइस। अपना साइकिल से जा रहा हूँ। Close till I get up. Time is barely on our side. तो गाइस फाइनली आ गया, फाइनली आ गया मैं। और मेरा मम्मी भी आने वाला है, तब तक मैं अकेला जाके फटाफट से निकालता हूँ। निकल जा, निकल जा, निकल जा। निकल गया। अभी हम फटाफट जाएंगे। तो गाइस फाइनली आ गया मैं खेत में। और देखो मेरा इतना सारा मसूरी है, इसको अभी ढकेंगे। ये इतना सारा, और मैं ये फली लेके आ गया, नीचे भी फली है। तब तक एकत्रित करते पूरा मसूरी को, उसके बाद देख लो। गाइस फाइनली मम्मी भी आ गया है, पन्नी से ढक देंगे पूरा ताकि ये भीगे ना। और मैं भी कर रहा हूँ, थोड़ा ही बाकी रह गया, इसको इसके ऊपर डालेंगे, उसके बाद ढक देंगे। और देखो बारिश होने का तो पूरा चांसेस है। आसमान में कैसा बादल हो गया, ब्लैक ब्लैक करके। अभी मम्मी उठा रहे हैं, मैं भी उठा रहा हूँ। पहला पन्नी इधर का था, इसी को इस पे ढकेंगे। पहला ऐसे ढक दिया, इसको इधर खोसना पड़ेगा। हाँ, इधर मम्मी ढक रहा है। इसको ऐसे तो अभी तो साइड से थोड़ा थोड़ा कवर हो गया, ऊपर से भी थोड़ा हो गया, थोड़ा बाकी है। और उसके बाद एक थैला मेरे पास और है, ये ब्लैक और वाइट करके इससे कवर कर देंगे पूरा। मम्मी मिल के कवर कर रहे हैं। हाँ, ऐसे कवर कर दिया, देख। तो कवर तो हो रहा, हो गया शायद इससे सब। तो अभी मैं जा रहा हूँ बम्बू लेने, एक दो मिल जाए इसके ऊपर रखने के लिए, ताकि ये उधियाए ना। इधर से जा रहा हूँ, इस कलम में जाऊँगा, उधर से एक दो बम्बू लूँगा। उसके बाद उसके ऊपर में ना, उसके ऊपर मैं ऐसे ऐसे करके रख दूँगा, तो हवा भी चलेगा तो वो पल्ली को उड़ने नहीं देगा। तो पल्ली नहीं उड़ेगा तो वो भीगेगा नहीं मसूरी। और हम कितना रहा हूँ मैं, एक तो मिल गया शायद, ये एक तो मिल गया भाई। इसमें भी कपड़ा ही बांधा हुआ है, पहले इस कपड़ा को निकालूंगा। हाँ, तो कपड़ा निकाल दिया, एक बम्बू मेरे को मिल गया। और देख लो ये कितना बड़ा बम्बू है। एक लेके जाऊंगा, फिर आऊँगा। जल्दी जल्दी फास्ट रनिंग करना पड़ता है ना, अगर बारिश आ गया तो मेरा पूरा मसूरी भीग जाएगा। इसीलिए अपना इधर साइकिल खड़ा है, ये ले, एक ला के इधर रख दिया। अभी और लाने का नहीं, आने लगे, अभी और ला रहा हूँ। एक हैंड में तो एक ही है ना। मम्मी पूछ रहा एक ही था क्या? एक नहीं था, और भी है ना। अभी इधर से निकालूंगा। इधर किधर गया? मिल जा भाई, एक तो इधर बहुत बड़ा है, इसी को ले चलते हैं। ओके, पूछेंगे दोबारा, दे देंगे उसको ना, कोई हर्ज नहीं। एक इधर से पहले खींचेंगे, मैं भी लेके जा रहा हूँ। इसको ढकेंगे। तो मेरा मम्मी बोल रहा है जो केला का पेड़ होता है ना, उसको डालने से वजन होता है। तो अभी मैं जा रहा हूँ केला के पेड़ लेने। ओके, चलो चलते हैं, केला का पेड़ लेंगे। हाँ, इधर तो है केला का पेड़ कटा हुआ, इसी को उठाते हैं। हाँ,
एक केरा का पेड़ भी उठा लिया। अब इसको रखेंगे मुसरी के ऊपर, इस साइड से रखेंगे ताकि उड़े ना। ऐसे रख दिया, अब नहीं उड़ेगा शायद, कवर हो गया। इस साइड से एक बाकी है, इतना दूर जगह खाली है ना, इधर भी डाल देंगे एक तो कवर पूरा हो जाएगा। बस भज देते हैं ऐसा। तो इतना भारी है, तो इतना भारी चीज़ है ना, केले का पेड़ बहुत वजन होता है। और इसको इधर रखेंगे इस साइड से, या हाँ, रख दिया। अब इधर मेरा मम्मी दे देंगे इसके ऊपर, तो नहीं उड़ेगा। अब हो गया, फाइनली कवर हो गया गाइस, फाइनली मेरा मुसरी कवर हो गया। अब बारिश होने से भी नहीं भीगेगा। अब देख लो, पूरा कवर कर दिया मैं और मेरा मम्मी मिल के। अभी मैं और मेरा मम्मी जा रहे घर पे, हो गया ना, देखो पूरा कवर कर दिया। तो अभी चलो चलते घर। अब मेरा साइकिल, पहले साइकिल घुमा लूँ। तो गाइस फाइनली मुसरी ढक के आ गया। और देखो सुबह का 7:30 हो रहा है और अभी अंधेरा जैसा लग रहा है, जैसा लग रहा है रात ही है। और इसी वजह से, बारिश की वजह से अंधेरा दिख रहा है। तो हम तो आगे मुसरी ढक के, बिजली भी कड़क रहा है गाइस। और ये रहा मेरा नज़ारा गांव का, टोला मोहल्ला, ये मेरा घर है। और इधर देख लो। तो गाइस देखो बारिश होना भी शुरू हो गया, पूरा मेरा टोला मोहल्ला गीला गीला हो गया। देखो रोड पे बारिश, कोई नहीं है बाहर निकला हुआ, और बारिश होना शुरू हो गया। मम्मी 4 पर का मौसरी तो पूरा गीला हो गया। देखो मेरा ये मौसरी को मैं लोग भूल गया, और ये गीला हो गया मेरा, जो 4 पे सुखाया था ना, मतलब छत के ऊपर, एल्वेस्टर का छत के ऊपर। तो ये मौसरी पूरा मेरा गीला हो गया। तो मैं इधर खड़ा है और ये गमछा ओढ़ के, बस देख लो आसमान भी थोड़ा वाइट वाइट करके लग रहा है। बारिश होगा, रुकेगा नहीं बारिश, ये देख लो बारिश रुकने वाला में से नहीं है। तो गाइस पानी तो छूट गया, Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. लेटा बोर हो गया और आ गया। अभी बारिश छूटने के बाद आया ना बाहर, इसीलिए। चलिए तो गाइस अभी धूप भी निकल गया। मैं बैठा हूँ धूप में, थोड़ा देर ठंडा लग रहा था ना, तो धूप में बैठ गया, थोड़ा गर्म हो जाऊँगा मैं भी। और टोला भी थोड़ा सूख जाए धूप निकलने से। सूरज भगवान की जय। तो गाइस देखो ये इससे कुछ छीन लिया और ये इसको रुला दिया, ये रो रहा है। देखो इसको रुला दिया था, अब देखो ये कैसे कर रहा है। देखो अभी दोनों सही हो गया, रुलाना नहीं, इसका दांत तोड़ दे। देखो ये कैसे खींच रहा है, इसका दांत में फंसा के रस्सी खींच रहा है, छोड़ दिया फिर। तो गाइस जो मौसरी को ढक के रखा था ना, अब उसको घाड़ेगा, उसके बाद पसारेगा, क्योंकि धूप निकल गया ना। मम्मी पापा चला गया है, मैं ही बाकी है, तो अब मैं भी जा रहा हूँ। ये देखो मेरा मम्मी पापा काम कर रहा है उधर, मैं भी जा रहा हूँ। चलो तो चलते हैं इधर से। तो गाइस फाइनली मौसरी को इधर पूरा बिछा दिया, ऐसा फैला के रख दिया है ताकि सूख जाएगा तो अच्छे से वो हो जाएगा। इधर ही किया था जमा, इधर ही किया था। इधर से केले का वो पेड़ लेके आया था, इधर से बम्बू लेके आया था, तो अभी इधर से उठा दिया है, इधर रख दिया है। मैं पसीना पसीना हो गया, अब चलता हूँ, पहला ठंडा आऊँगा, कोई कलम में जाके बैठूँगा, गाछी कलम। चलो तो गाइस खाना पीना खा के आ गया, अब सोएंगे। और मौसरी का जो काम था वो करके आ गया, उसके बाद मैं बनाया ही नहीं वीडियो, अभी रात को बना रहा हूँ। चलिए तो बाय।